अगर आप अपने फ़ोन पर रिंगटोन सेट करना चाहते हैं तो आज हम आपको फ़ोन पर रिंगटोन कैसे सेट करें हम वो बताएंगे। पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपको पहले सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ साउंड एंड वाइब्रेट का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ रिंगटोन का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक कर देना है और इसमें से जोन सी भी सिम पर आपको रिंगटोन लगानी है उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये 3 सारे रिंगटोन आ जाएगी, इनमें से कोई भी रिंगटोन आप लगा सकते हैं। अगर आपको किसी साउंड की रिंगटोन लगानी है और आप यहाँ प्लस के ऑप्शन पर क्लिक करिए और यहाँ पर बहुत साउंड की ऑप्शन, बहुत सारे साउंड आ जाएंगे। अगर आप इस वाहेगुरु की लगाना चाहते हो तो ये लगा सकते हैं और आपको किसी और की लगाना चाहते हो तो ये लग जाएगी। आप इसको डन कर दीजिए और जे रिंगटोन सेट हो जाएगी। इस वीडियो में बस इतना।